लिंग्जी स्पाइसी ब्लैक टी के फ़ायदों से तो हम सभी वाकिफ़ हैं। ये न केवल स्वाद में अच्छी है बल्कि सेहत के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये चाय अनेकों औषधीय गुणों से भरपूर है क्योंकि इसमें विशेषकर गैनोडर्मा ल्यूसीडियम का इस्तेमाल किया गया है। इस चाय में कोई भी प्रिजर्वेटिव्स और हार्मफुल केमिकल्स नहीं है, जिसकी वजह से इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। डीएक्सल लिंग्जी स्पाइसी ब्लैक टी को बनाना भी बहुत आसान है। एक पाउच को कप में खोलना है और उसमें तेज गर्म पानी डालकर हिलाना है और हो गई गर्मा गर्म डीएक्सल लिंग्जी स्पाइसी ब्लैक टी तैयार। तो चलिए इस चाय के फ़ायदे भी जान लेते हैं। माना जाता है कि इस चाय को आप सर्दी, खांसी और जुकाम को ठीक करने के लिए मेडिसिन की तरह भी पी सकते हैं। ये चाय अनेकों तत्वों से भरपूर है जो शरीर को फ़ायदा पहुंचाती है। डीएक्सल लिंग्जी स्पाइसी ब्लैक टी में पाइपरिन नामक तत्व पाए जाते हैं जो भोजन को पचाने में लाभदायक है। इसके साथ ही इसमें अनेकों तत्व पाए जाते हैं जिससे हमारा पाचन तंत्र बेहतर तरीके से काम करने में सक्षम है। वजन को नियंत्रण में रखने में भी इस चाय का सेवन लाभदायक है। इस चाय में एंटी ओबेसिटी जैसे अनेकों तत्व पाए जाते हैं जो भूख को कंट्रोल करने में लाभदायक है। डीएक्सल लिंग्जी स्पाइसी ब्लैक टी का सेवन शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने के लिए लाभदायक माना जाता है। इस चाय में एंटीबैक्टीरियल जैसे अनेकों तत्व पाए जाते हैं जो इन्फेक्शन से शरीर को बचाकर रखने में अच्छे होते हैं। इसी के साथ अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। थैंक्स फॉर वॉचिंग।